अगर हिचकी आ रहा है, जैसे भी मुझे हिचकी आ रहा है, तो उसके लिए एक रामबाण उपाय है। करना क्या है आपको, रोहित कुमार इधर आ जाओ, देखो कैसे खबर होता है। जैसे हिचकी आ रहा है उसके उपाय ये है कि एक गिलास पानी ले लेना है और इसके सिप करके पीना है, हल्का हल्का, और इसको कंटिन्यूअस पीते रहना है ताकि हिचकी खत्म हो जाएगी। अभी मुझे आ रहा है, मुझे क्या करना है, इसको धीरे धीरे पिएंगे। अच्छा, इसका लय टूटना नहीं चाहिए, ऑटोमेटिक जो है ये हिचकी खत्म हो जाता है। ये प्रमाणित है, इसमें कोई ये नहीं साइड इफेक्ट इसका नहीं है, बिल्कुल पानी है। मैंने एक पानी ले लिया हूँ, आपका भी और जिससे भी हिचकी आ रहा है इस प्रकार से इस्तेमाल करेंगे तो आपका हिचकी जो है 100% ठीक हो जाता है। पीना कैसे है, इस पर लेना है, सिप सिप मतलब छोड़ना नहीं है, इसको कंटिन्यू